नन्ही चिड़िया और लापता अंडा। नीलगिरी के घने जंगलों में पीहू नाम की एक प्यारी और रंग-बिरंगी गौरैया रहती थी। उसने पीपल के एक बड़े पेड़ पर अपना सुंदर घोंसला बनाया था। उसके घोंसले में एक चमकदार और अनोखा अंडा था, जिसे वो अपने बच्चे की तरह प्यार करती थी। एक सुबह जब पीहू दाना चुगने गई और वापस लौटी, तो उसका घोंसला बिखरा हुआ था और अंडा गायब था। घबराई हुई पीहू को घोंसले के नीचे किसी बड़े पक्षी का एक पंख मिला। वो तुरंत जंगल के सबसे चालाक और खबर रखने वाले कालू कौवे के पास पहुंची। कालू ने पंख को देखते ही कहा, ये चील राज के सैनिकों का पंख है। वे काले पहाड़ों पर रहते हॉनेस्टली। अपने अंडे को बचाने के लिए पीहू तुरंत काले पहाड़ों की ओर उड़ चली। रास्ते में भयंकर बर्फीली आंधी आ गई। तभी शेरूबाज ने उसकी जान बचाई और उसे एक सुरक्षित गुफा में ले गया। पीहू ने उसे पूरी बात बताई। तब शेरूबाज ने एक बड़ा रहस्य बताया। उसने कहा कि वो अंडा कोई साधारण अंडा नहीं, बल्कि सुनहरे बाज का आखिरी जादुई अंडा था। चील राज उसकी शक्ति हासिल करना चाहता था। पीहू ने हार नहीं मानी। शेरूबाज ने उसे एक जादुई चमकीला पत्थर दिया, जो चील राज के महल तक पहुंचने का रास्ता दिखा सकता था। नीली रोशनी का पीछा करते हुए पीहू काले पहाड़ों के बीच बने विशाल महल तक पहुंची। वहां दो विशाल उल्लू पहरा दे रहे थे। अपनी बुद्धिमानी से उनका ध्यान भटकाकर वो महल के अंदर घुस गई। महल के सबसे ऊंचे टॉवर में उसने देखा कि उसका अंडा एक वेदी पर रखा था और चील राज अपनी जादुई छड़ी से उस पर काला जादू कर रहा था। चील राज हंसते हुए बोला, जब ये अंडा पूरी तरह काला हो जाएगा, तब इसमें से निकलने वाला पक्षी मेरा गुलाम बनेगा और पूरी दुनिया पर मेरा राज होगा। पीहू ने हिम्मत दिखाई और सीधे चील राज पर हमला कर दिया। उसकी चोंच के वार से चील राज की छड़ी दूर जा गिरी और काला जादू रुक गया। लेकिन खतरा अभी टला नहीं था। चील राज और उसके सैनिक पीहू के पीछे पड़ गए। तभी पीहू को शेरूबाज का दिया हुआ जादुई पत्थर याद आया। जैसे ही उसने पत्थर को अंडे से छुआ, अंडा हल्का होकर हवा में तैरने लगा। पीहू अंडे को लेकर महल से भाग निकली, लेकिन 5 खूंखार सैनिक उसके पीछे पड़ गए। तभी शेरूबाज आ पहुंचा और सैनिकों को रोक लिया। उधर चील राज खुद पीहू का पीछा करने लगा। उसने अंडे से जादुई पत्थर अलग कर दिया। अंडा अचानक भारी होकर गहरी खाई में गिरने लगा। पीहू ने अपनी जान की परवाह किए बिना नीचे गोता लगाया। आखिरी क्षण में उसने अंडे को अपनी पीठ पर संभाल लिया, लेकिन दोनों जोर से सूखे पत्तों के ढेर पर जा गिरे। पीहू बेहोश हो गई। चील राज नीचे उतरा और अंडे को अपना बनाने के लिए आगे बढ़ा। तभी अंडे में दरार पड़ गई और उसमें से तेज सुनहरी रोशनी निकलने लगी। कुछ ही क्षणों में अंडा पूरी तरह खुल गया। उसमें से एक विशाल और शक्तिशाली सुनहरा बाज निकला। वो सुनहरे बाजों का आखिरी वंशज था। पीहू की ममता और प्रेम ने उसकी जादुई शक्तियों को जगा दिया था। सुनहरे बाज ने चील राज को ललकारा। दोनों के बीच आसमान में भयंकर युद्ध शुरू हो गया। चील राज काले जादू के वार कर रहा था, लेकिन सुनहरे बाज की सुनहरी शक्ति उसके हर हमले को नाकाम कर रही थी। लड़ाई के दौरान चील राज चालाकी से बेहोश पड़ी पीहू की तरफ बढ़ा। वो समझ गया था कि पीहू को नुकसान पहुंचाकर ही वो जीत सकता है। लेकिन इससे पहले कि वो पीहू तक पहुंच पाता, सुनहरे बाज बिजली की गति से नीचे आया और अपने विशाल पंखों से पीहू के चारों ओर जादुई सुरक्षा कवच बना दिया। गुस्से से भरे सुनहरे बाज ने एक भयंकर दहाड़ लगाई। उसके पंखों से सुनहरी आग और जादुई प्रकाश की विशाल लहर निकली। उस शक्ति ने चील राज के काले जादू को हमेशा के लिए नष्ट कर दिया। अपनी सारी शक्तियां खोकर चील राज डर के मारे भाग गया। उसके सैनिक भी उसके पीछे पीछे भाग खड़े हुए। थोड़ी देर बाद पीहू को होश आया। उसने सामने विशाल सुनहरे बाज को देखा। पहले तो वो डर गई, लेकिन सुनहरे बाज ने प्यार से अपना सिर उसके पैरों पर रख दिया। तभी पीहू समझ गई कि ये वही बच्चा है जिसे उसने अपने अंडे के रूप में प्यार और ममता से संभाला था।
शेरू बाज भी वहां पहुंच गया। वो सुस्कुराकर बोला, पीहू, तुम्हारी ममता ने पूरे जंगल को एक महान रक्षक दिया है। सुनहरे बाज ने पीहू को अपनी पीठ पर बिठाया और शेरू बाज के साथ सुंदरवन लौट आया। पूरे जंगल ने उनका स्वागत किया। अब पीहू कोई साधारण चिड़िया नहीं थी, बल्कि जंगल के सबसे शक्तिशाली और दयालु रक्षक की माँ थी। उस दिन के बाद जंगल में हमेशा शांति और खुशहाली बनी रही। सीख: माँ की ममता, सच्चा प्यार और हिम्मत दुनिया की सबसे बड़ी